क्या की जय, बोले रामानुज सरकार की जय। अब सब आँखन देखहु आई, जियत जीव जड़ सब सहाई। जिनहिन रख मग सापिन बीछी, तजह विषम विसुता मस्ती छी। अब यहाँ आकर अब आंखों से देख लिया है, यह जड़ जीव जीते ही सब सहावेगा, जिसको देखकर मार्ग में सांप बिच्छी भी अपने कठिन विष और तामसी स्वभाव को त्याग देते हैं। तेई रघुनंदन लखन सिया, अनहित लागे जाए। उतासु तनय तज दुसह दुख, देहु सहा बहु काहे। लखन सिया रामचंद्र शंकर हरिओम। वे ही रघुनाथ जी, लक्ष्मण जी और सीता जी, जिसको शत्रु लगे उसके पुत्र को छोड़कर विधाता और किसको कठिन दुख सहावेगा। सुन अति बिकल भरत भर बरवानी, आरत पीत विनय नय सानी। शोक मगन सब सभा खबारू, मानहु कमल बन परऊं तुषारू। बहुत विकल तथा दुख प्रीति विनायक नीति से भरी हुई भरत जी की श्रेष्ठ वाणी सुनकर शोक में डूब गई, मानो कमल वन में पाला पड़ गया हो। कहे अनेक विधि कथा पुरानी, भरत प्रबोध कीन मुनि ज्ञानी। बोले उचित बचन रघुनंदु, दिन कर कुल के रोबन चंदू। तब ज्ञानी मुनि ने अनेक प्रकार की पुरानी कथाएं कहकर भरत जी को समझाया। फिर सूर्यवंश रूपी कुमुद वन के लिए चंद्रमा के तुलसी राम जी उस समय योग्य वचन बोले। तात जाय जिये करहु गलानी, ईस अधीन जीव गति जानी। तीन काल त्रिभुवन मत मोरे, पुण्य श्लोक तात तर तोरे। हे तात, ईश्वर के अधीन जीव की गति है, ऐसा जानकर तुम अपने मन में वृथा गलानी मत करो। मेरे मत से तीनों काल और तीनों लोकों में जो पुण्यात्मा पुरुष हैं वे सब तुमसे नीचे हैं। और आनत तुम पर कुटिलाई, जाई लोक पर लोक नसाई। दोष दे हैं जन्न जड़ते, जिन गुरु साधु सभा नहीं से। हृदय में भी तुम पर कुटिलता का आरोप लगाते ही लोक पर लोक दोनों नष्ट हो जाएंगे। वही मूर्ख माता कैकेयी को दोष देते हैं, जिन्होंने गुरु और साधुओं का सेवन नहीं किया। कवन सुकाज कठिन जग माही, जो नहीं हुए तात तुम पाही। मिट हैं पाप प्रपंच सब, अखिल अमंगल भार। लोक सुजस पर लोक दुख, सुमरत नाम तुम्हारे। लखन सिया रामचंद्र शंकर ओम। हे भरत, तुम्हारा नाम स्मरण करते ही जगत के सब पाप प्रपंच तथा मंगलों के समूह नष्ट हो जाएंगे और इस लोक में सूर्यस और स्वर्ग लोक में सुख मिलेगा। कहूँ स्वभाव सत्य शिव साखी, भरत भूमि रह रावर राखी। तात को तरक करहु जनु जाए, बैर प्रेम नहीं दुरहि दुराए। हे भरत, अपने स्वभाव से ही सच कहता हूँ, शिव जी साक्षी हैं, पृथ्वी तुम्हारे ही रखे रह रही है। हे भाई, प्रथा को तक मत करो, बैर और प्रेम छिपाने से नहीं छिपता। मुनिगण निकट बहग्र मृग जाही, बाधक बद के बिलोक पराही। हित अनहित पशु पक्ष ही जाना, मनुष्य मानुष तन गुण ज्ञान निधाना। मुनिगणों के पास पक्षी और पशु स्वयं चले आते हैं और सिंह को देखकर भाग जाते हैं। मित्र और शत्रु को पशु पक्षी भी जानते हैं, फिर मनुष्य शरीर तो गुण और ज्ञानों से भरा पड़ा है।